इसी प्रकार जब आपको खांसी हो, आप उसमें डिफ्रेंशिएट करें कि आपको ड्राई कफ है या वेट कफ है। जब आपको ड्राई कफ होगा तो बलगम नहीं निकलेगा, कफ बाहर नहीं आता है में, सिर्फ सूखी खांसी होगी। और उसमें आपको जो मेडिसिन लेना है वो होता है, उसके आप डायरेक्टली आप देख के परचेज कर सकते हैं। जिस कफ सिरप में डेक्स्ट्रोमेथॉर्पिन मॉलिक्यूल मौजूद हो, अक्सर उसके लास्ट में या उसके ब्रांड नेम के लास्ट में DX रहता है। अगर वो DX ना लिखा भी रहे तो आप उसके मॉलिक्यूल को देखिए, उसमें ज़रूर डेक्स्ट्रोमेथॉर्पिन लिखा, उस कफ सिरप को आप परचेज करें, वो ड्राई कफ में यूज़ होता है।